दोस्तों आप ये जो स्क्रीन पे आप फ़ोन देख रहे होंगे, देख सकते हैं इस फ़ोन में आपको कुछ सिमिलर दिख रहा होगा। जी हाँ, ये फ़ोन सब के सब देख सकते हैं, लुक लाइक डिज़ाइन वाइज सब एक ही जैसे हैं। और ये देख सकते हैं ओप्पो की तरफ से एक नया मॉडल लॉन्च हुआ है 838। जी हाँ, जिसका भी लुक लाइक आपको वैसे ही देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ खास बताने के लिए नहीं है, बस मैं इतना इस वीडियो के माध्यम से बताना चाहता हूँ कि मैं इसका लॉन्ग वीडियो क्या ही बोले, इसको रोस्ट वीडियो बनाया हूँ, क्योंकि मुझे सही में इस फ़ोन को देख के बहुत ज़्यादा गुस्सा आया। ठीक है, तो आप अगर देखना चाहते हैं तो कॉमेंट सेक्शन में मैं लिंक दे दूँगा, वहाँ से जाके आप पूरा लॉन्ग वीडियो देख सकते हैं।